आर्टिफिशियल रेन या कृत्रिम बारिश कैसे होती है? दोस्तों, आपने सुना होगा दुबई और सऊदी अरब जैसे देश जहां बारिश कम होती है वहां पर घनघोर बारिश की खबर आती है। लेकिन ऐसा क्यों? दुनिया का सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र है मिडिल ईस्ट, जो कि एशिया का इलाका है, लेकिन आजकल वहां पर भारी बारिश कैसे हो रही है? जिस तकनीक का इस्तेमाल करके ये देश बारिश करवा रहे हैं, इसे क्लाउड शेडिंग तकनीक कहा जाता है। क्लाउड सीडिंग में सिल्वर आयोडाइड, पोटेशियम आयोडाइड, सूखी बर्फ, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, तरल प्रोपेन या नमक जैसे पदार्थों को बादलों में इंजेक्ट करके कृत्रिम वर्षा की जाती है।